जब बुद्धा का या बोले सिद्धार्थ गौतम का बर्थ हुआ था उसका पेंटिंग है। तो 4 साढ़े 4 बज रहे होंगे और अभी से थोड़ा सा डार्कनेस होने लगी है। यहाँ पे मेरे ख्याल से बारिश हो सकती है। पे जो है हैवी रेनफॉल होने लगी है। मैं आपको जैसे बोल रहा था बारिश होने वाली है। और आप देखिए कितना बढ़िया यहाँ क्लाउड्स हैं और यहाँ पे थोड़ी सी धूप है। और ये छोटू है, बहुत नॉटी है। एंड मेडिटेशन इज गोइंग ऑन। आज मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी, फीवर था, लेकिन मैंने सोचा एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है यहाँ आके एक्सप्लोर करने की, सीखने की, तो मैं यहाँ आ गया। इंडियन बुद्धिस्ट जो है बहुत पीछे। यहाँ संघा भी है। अभी यहाँ पे 4 बज रहे हैं शाम के। वो इस तरीके की एक एक मॉन्क की कुटी है यहाँ। बनते तन के साथ जो है हम लोग जा रहे हैं वापस। ये बनते तन का विलेज है, छोटा सा, मैं दिखा देता हूँ आपको। ज़्यादा तो मैं विजिट नहीं कर पाया, पीछे बहुत बड़ा लेक भी है। तो अब हम यहाँ से जा रहे हैं, गोइंग बैक टू सैगॉन। सो नाउ वी आर गोइंग टू शिवली मोनेस्ट्री। मोनेस्ट्री है, अभी हम उसके अंदर एंटर कर रहे हैं और लोग तो आ सकते हैं आराम से, बड़ा हॉल है। जो है अबॉर्ड का रूम है, कुछ इस तरीके से होता है। सो दिस इज़ वन ऑफ द विलेज फ्रॉम द वियतनाम सिटी आई जस्ट विजिटेड। पोर्ट्रे किया गया है मोस्टली हर मोनेस्ट्री में, ऐसा आपको देखने में। नालागिरी जो हाथी था। एंड दीज आर सम हाउसेस हियर साइड बाय साइड। सो दिस इज़ वन ऑफ द विलेज फ्रॉम द वियतनाम सिटी आई जस्ट विजिटेड। सो ये कुछ बड़ा तालाब जैसा दिखता है, काफ़ी बड़ा है। यहाँ फिशिंग बोट्स और ऐसे लोग भी घूमने आते हैं, फेरीज़ भी चलती हैं यहाँ। और इसके बगल में ये छोटा सा विलेज है, क्लीन है काफ़ी, रोड वोड क्लीन है एंड बहुत बढ़िया जगह है। इसको देख के थोड़ा भोपाल की याद आ गई, बड़ा तालाब की याद आ गई। हमारे इधर जैसा एक ब्रिज भी है यहाँ, वो आपको वहाँ दिख रहा हो तो। So now we are going to Shivli Monastery. Just in front of me there is one Mahayana monastery also. Just in front of Shivli Monastery it is situated. So now we are entering the Shivli Monastery. Here one nun lives and you can see the statue of Buddha. Just we have entered and there is a statue of Buddha here. And this is the monastery. यहाँ छोटे छोटे villages में भी इतनी बड़ी बड़ी monasteries हैं. Lots of big monasteries in small villages also here. And these are the, I think, the cottages here for lay person also. उपासक जो कुछ रहते हैं यहाँ मोनेस्ट्री का देख रेख करने के लिए। यहाँ पे भी कॉटेजेस बने हुए बहुत सारे। ये भी कॉटेजेस हैं। वहाँ वॉशरूम बना हुआ है। एक गेट वहाँ है बैक साइड में और फ्रंट गेट यहाँ पे है। यहाँ के लोग बहुत रिस्पेक्ट देते हैं और इंडियन मॉन्क कोई दिखता है तो बहुत ज़्यादा ही रिस्पेक्ट देते हैं। गोइंग टू मीट अबॉट ऑफ दिस मोनेस्ट्री, मतलब जो मेन हेड होते हैं मोनेस्ट्री के, उनसे मिलने जा रहे हैं। ये देखिए इस तरीके की मोनेस्ट्री है। वहाँ पे कॉटेजेस बने हुए हैं। ये कॉटेजेस हैं स्टेइंग के लिए, बाहर से लोग आते हैं तो रुकते हैं। यहाँ पे मॉन्क्स रुकते हैं, अबॉट यहीं रुके हैं। तो वी आर गोइंग टू मीट द अबॉट नाउ। यहाँ सुबह मेडिटेशन चैंटिंग ये सब होता है। एंड दिस इज़ द अबॉट रूम एंड ही इज़ द अबॉट। सो वी केम टू मीट हियर बिफोर लिविंग द सिटी। यहाँ के अबॉट का रूम है, आप देख सकते हैं। ये शोकेस है, बुद्धा की बहुत सारी स्टैचूज़ हैं। ये छोटा सा विहार टाइप आप बोल सकते हैं जहाँ चैंटिंग करते हैं। ही इज़ ऑफरिंग वाटर टू अस। थैंक यू बनते, थैंक यू वेरी मच। साधु साधु साधु। हम लोग अभी टैक्सी में हैं। बनते तन इज़ ऑल्सो देयर, वन नन इज़ ऑल्सो विद अस एंड वी आर गोइंग टूवर्ड्स सैगांव। मोनेस्ट्री है, अभी हम उसके अंदर एंटर कर रहे हैं। छोटी सी मोनेस्ट्री है। सामने आप वो देख सकते हैं, अशोका का अशोक स्तंभ है छोटा सा। और इस तरीके का ये एंट्री गेट बनाया हुआ है।
वुडन वर्क बहुत अच्छा है यहाँ का। ये हॉल है, मेरे ख्याल से 100 लोग तो आ सकते हैं आराम से, बड़ा हॉल है। और ये स्टैचू है बुद्धा की मेडिटेशन के मुद्रा में। और यहाँ बुद्धा की लाइफ स्टोरीज बेसिकली हर मोनेस्ट्री में ऐसे दिखाते हैं पेंटिंग से। तो ये वो बनी हुई है जैसे उन्होंने फास्टिंग मेडिटेशन किया था उसका है। जो मारा का अटैक हुआ उसके ऊपर उसका भी चित्रण किया हुआ है। इस तरीके से सारी यहाँ पे जो उनकी लाइफ स्टोरीज हैं उसको पोर्ट्रे किया गया है। मोस्टली हर मोनेस्ट्री में ऐसा आपको देखने में, नालागिरी जो हाथी था उसकी स्टोरी है, अंगुलीमाला की है, इस तरीके से पूरा है। अभी जो मैंने आपको मोनेस्ट्री दिखाई उसका ये सेकंड पोर्शन है। जो बैक गेट है वहाँ से बाहर निकल के दूसरे गेट से एंटर करना पड़ता है, आमने सामने ही है। और वो मोनेस्ट्री थी, ये मेडिटेशन सेंटर है यहाँ पे। यहाँ इस तरीके से एक एक मॉन्क के लिए जो है कुटी बनी हुई है, एक एक मॉन्क के लिए यहाँ पे कुटी है, कॉटेजेस हैं। और ये मेडिटेशन हॉल है, यहाँ मेडिटेशन होता है अर्ली मॉर्निंग। मोस्टली दे आर इन मेडिटेशन नाउ, सो मैं ज़्यादा तेज़ी से नहीं बोलूँगा। दिस इज़ द पॉन्ड हियर, लोटस पॉन्ड। देख लीजिए, मैं ज़्यादा इसमें बोल नहीं पाऊँगा बिकॉज कोई सिटिंग मेडिटेशन कर रहा है, बाहर भी बैठे हैं तो वो मेडिटेशन कर रहे हैं। अभी जैसे ही मॉन्क के यहाँ बैठे हैं सामने, वो भी मेडिटेशन कर रहे हैं, तो मैं बहुत धीरे धीरे बोलूँगा। अभी यहाँ पे 4 बज रहे हैं शाम के। वो इस तरीके की एक एक मॉन्क की कुटी है यहाँ। और बनते तन के साथ मैं विज़िट करने आया हूँ। उनके विलेज में ये मोनेस्ट्री है। मतलब यहाँ विलेज में भी इतनी बड़ी बड़ी मोनेस्ट्रीज़ है, एक एक 2-2 एकड़ में बनी हुई। तो उस हिसाब से तो शहरों में इंडिया में बहुत बड़ी बड़ी होनी चाहिए, बट यहाँ विलेजेस में ज़्यादा डेडिकेटेड लोग हैं मेरे ख्याल से। सिटी के मुकाबले मेरे ख्याल से। सो जितनी भी अभी मैं जगह घूमा, आधा एकड़, 1 एकड़, 2 एकड़, 15 एकड़, 30 एकड़, इस लैंड एरिया में मोनेस्ट्रीज़ देखी। इंडियन बुद्धिस्ट जो है बहुत पीछे। यहाँ संघा भी है, साइलेंट रह के वीडियो बनाऊंगा आपको। यहाँ अंदर मेडिटेशन चल रहा है अभी, कुछ लोग मेडिटेशन कर रहे हैं। और यहाँ नन्स भी रहती है। सामने के जो कॉटेजेस हैं इसमें नन्स रहते हैं, और यहाँ जो कॉटेजेस हैं इसमें मॉन्क्स रहते हैं। और इस
Dạ, sư già bạch ngày ở chỗ nào? Dạ sư ở Bangkok về. Ồ, gọi là bên Thái hả? Con sử bên người. Đúng rồi. Dạ. Sư nhà sư Ấn Độ. Giờ Covid nhóm đệ tử lại tiền để sư làm phước. Ông này chịu khó quá nhưng mà ông mới qua Phước Sơn, Phước Gia, sư đang dạy cho. Thì như vậy ở Phước Thâm với Thiên Thái vậy đó. Rồi con qua tranh thủ cho ông dạy tiếng kinh đi cho vui. Dẫn nó đi tham quan. Rồi sư chuẩn bị đi qua Cần Thơ. Ủa, con sư đi Cần Thơ chùa nào chứ? Dạ tôi đi sao giờ nè? Nhà sư đi Cần Thơ ở chùa nào chứ? Dạ không, đi tham quan. Đi tham quan hả? Dạ, con chữ. Hoặc lại là chùa của sư Lý Hùng. Ồ, bởi vì con nhìn sư con quen hồi đó, tại vì sư Lý Hùng là bà con với con á. Con thấy sư quen dạ, Từ đây nha. सो व्लॉग जो है साइलेंट रहेगा, थोड़ा पेशेंस से आप देखिएगा। मैंने मोनेस्ट्री आपको विज़िट कराई, लेकिन यहाँ मेडिटेशन चल रहा है तो हम लोग बात नहीं कर सकते, बट मोनेस्ट्री बहुत अच्छी बनाई है। और वहाँ पे जो है स्टैचू है बुद्धा की और पंचवर्गीय भिक्षु है वहाँ। इस तरीके के एक एक मॉन्क के लिए कॉटेज है यहाँ। आज मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी, फीवर था, लेकिन मैंने सोचा एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है यहाँ आके एक्सप्लोर करने की, सीखने की, तो मैं यहाँ आ गया। बहुत साइलेंट माहौल है यहाँ, बहुत ही साइलेंट, मतलब पीसफुल एकदम। हालांकि ये विलेज के बीचों बीच है, लेकिन गेट से अंदर एंटर होने के बाद यहाँ इतना पीसफुल इन्वायरमेंट है, मैं आपको बता नहीं सकता। मतलब मेरी आधा फीवर तो ऐसे ही ख़त्म हो गया। ये पंचवर्गीय भिक्षु की यहाँ पे स्टैच्यू है, एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है, और इस तरीके से पॉन्ड है यहाँ बीच में। अभी मैं उधर नहीं जाऊँगा बिकॉज मेडिटेशन कर रहे हैं नन्स यहाँ पे। दे आर डूइंग वॉकिंग मेडिटेशन, यू कैन सी, सो आई विल नॉट डिस्टर्ब देम। इस तरीके से वहाँ पीछे जो है वो वॉशिंग एरिया बना हुआ है, तो मुझे बहुत अच्छा लगा ये आप देख सकते हैं। शी इज़ डूइंग वॉकिंग मेडिटेशन। ये मुझे देख के बहुत अच्छा लगा। तो हमारे यहाँ पे भी इस तरीके का इन्वायरमेंट होना चाहिए, तभी जो है बुद्धिज़्म जो है वो स्प्रेड होगा इंडिया में। जब बहुत सारे अच्छे मॉन्क्स, नन्स, इस तरीके के उनके लिए ट्रेनिंग सेंटर्स, एजुकेशन सेंटर्स रहेंगे, तो हाईली क्वालिफाइड मॉन्क्स एंड नन्स हमको मिल सकते हैं इन फ्यूचर। हालांकि मैं ज़रूर कहूँगा कि हम थोड़े लेट हैं, बिकॉज हमको काफ़ी पहले ये सब डेवलप इंडिया में कर लेना चाहिए था, क्योंकि हमारे यहाँ फंड्स इज़ नॉट द प्रॉब्लम, हमारे यहाँ विज़न प्रॉब्लम है। हमारा विज़न जो है कुछ लोगों में तो रहता है लेकिन सभी में नहीं रहता है, इसलिए वो मैच नहीं हो पाता। तो इस तरीके की फेवरेबल कंडीशन जो है डेवलप नहीं हो पाती। सो आई एम होपफुल दैट इन फ्यूचर वी विल डेवलप सच एनवायरनमेंट इन इंडिया ऑल्सो। अब मैं ब्लॉग को यहीं क्लोज कर रहा हूँ, बिकॉज एवरीबडी इज़ डूइंग मेडिटेशन हियर। टिल देन टेक केयर, बाय बाय, एंड प्लीज़ शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट एंड लाइक माई वीडियोज़। नमो बुद्धाय। से भी देख लीजिए, ये इस तरीके की मोनेस्ट्री दिखती है। इसको जो है सिंहले मोनेस्ट्री बोलते हैं। तो ये मैंने आपको अंदर से भी दिखाया है, तो बाहर से मैं आपको दिखा रहा हूँ। सो नाउ वी आर हेडिंग टूवर्ड्स सेगांव, और हम लोग अभी टैक्सी में हैं। बंदितन इज़ ऑल्सो देयर, वन नन इज़ ऑल्सो विद अस, एंड वी आर गोइंग टूवर्ड्स सेगांव। एक ब्रिज है, अभी हम ब्रिज क्रॉस कर रहे हैं, और ब्रिज के जो जस्ट बगल में जो है यहाँ पे एक काफ़ी बड़ा लेक है, जस्ट लाइक वी हैव अ लेक इन भोपाल, जस्ट लाइक दैट।
ये एक छोटा सा टाउन है एक्चुअली, विलेज नहीं बोल सकते, छोटा टाउन है। विलेज तो थोड़ा सा डेवलप नहीं होता है, ये फुल्ली डेवलप्ड है, यहाँ हर चीज़ अवेलेबल है। सो इट कैन बी कॉल्ड एज अ वेरी वेल मेंटेन्ड टाउन। और क्लीनलीनेस बहुत है यहाँ पे, साफ़ सफाई बहुत है। तो मे बी टूरिज़्म के कारण, क्योंकि यहाँ पे लोग आते हैं घूमने के लिए, तो मे बी यहाँ पे हर प्रकार की चीज़ें भी अवेलेबल हैं और साफ़ सफाई भी बहुत है। 4 साढ़े 4 बज रहे होंगे और अभी से थोड़ा सा डार्कनेस होने लगी। यहाँ पे मेरे ख्याल से बारिश हो सकती है, क्लाउड्स आर देयर, सो मे बी टुडे देयर विल बी हैवी रेनफॉल। जो है हैवी रेनफॉल होने लगी है, मैं आपको जैसे बोल रहा था बारिश होने वाली है। और आप देखिए कितना बढ़िया यहाँ क्लाउड्स हैं और यहाँ पे थोड़ी सी धूप है। ये फैमिली है पूरी। ये छोटा सा मोनेस्ट्री है, उनके घर में बनाया हुआ है, बहुत ही सुंदर मोनेस्ट्री बनाई है इस तरीके से, यू कैन सी। एंड दे हैव मेड सम वॉल पेंटिंग्स आल्सो, दीज वॉल पेंटिंग्स दे हैव मेड। एंड ये जब बुद्धा का या बोले सिद्धार्थ गौतम का बर्थ हुआ था उसका पेंटिंग है, तो बहुत अच्छे से बनाया हुआ है। और ये जो ये आप देख रहे हैं 3D ट्री है, इसकी लीव्स बाहर हैं, ये पेंटिंग में नहीं है, ये बाहर है, तो बहुत अच्छा बनाया हुआ है। सो आप देख सकते हैं बहुत ज़ोरदार जो है बारिश हो रही है और हम लोग सैगोन की तरफ जा रहे हैं वियतनाम में, और बहुत तेज़ बारिश है, बिजली भी कड़क रही है।